Can you see the screen? Yes, sir. Okay, now we are, do you remember the memory that our the private conversation that we had to do? Or let's go back a little bit. Let's go back a little bit. The internal monologue. This is what I want all of you to see. What's written in the first bullet? Sir, should I speak? Yeah, Shreyansh, go ahead. Understanding the objectives and methods of a character allows a performer to create an internal monologue for that character. Right? आप अभी मेरे साथ जब आप लोग जब देख रहे थे कि मैं बोलूं या नहीं बोलूं, आपके अंदर पे दिमाग में चल रहा था, हाँ? That is the internal monologue. Yes, sir. So that is the monologue that we're going to talk about. You continue reading the remaining bullets also. Real people typically have a semi-constant flow of thoughts going on in their minds, and the Stanislavski method attempts to create a similar internal monologue for a character. Okay, so the same monologue, if you create, then what happens? You remember? Your performance remains fresh, even if you do the 100th show, right, Stanislavski? Yes, okay. Sir. The next. This technique helps each action feel as if it comes spontaneously rather than simply from because the script says it should happen. Right? So this is almost the same like freshness you talked about. This is sentence almost speaks about that. Yeah, exactly. Now, actors also use this monologue to help them prevent a scene from becoming repetitious or dull even after many performances. Right, we've all discussed. This we need not discuss right now. Strasbourg's done. Now I'm going to play this video. I want all of you to watch very carefully. I will also switch on the captions so that you can't hear clearly. If you don't understand the accent, you can try and read what comes in the caption. So I'm starting. Before that, I want to ask you if you can could you see the screen? No. So not the browser if you turned on. Huh? Yes, sir. We can see the slide. No, but you can't see Netflix, okay? So share sound, optimize. And now I do share. Now can you see Netflix written on the screen? Yes, sir. Yes, sir. वैसे कैसा लड़का चाहिए था आपको रानी जी? जिसका सेंस ऑफ ह्यूमर हो. इमोशनल मेमोरी. दिस टेक्निक इज टू इंक्रीज द इमोशनल मैप. The actor reveals out loud a deeply emotional situation from his or her own personal life, which parallels or shadows a section of the text. Then see. Is this clear? Yes, sir. Yes, sir. Seamlessly, as the emotions are released, the actor starts speaking the text. Now, what you do, you take from your own life some emotional event and you relive that and then shift it across to the text, to the character. Look after yourself, don't make yourself so vulnerable in this situation. You got it. So what he's saying is, unlike Strasbourg system, you don't make yourself vulnerable. Look after yourself.
Don't fall into the trap of becoming the character. Do it only for the sake of the role at that particular time. And shift your emotional memory onto the character. Two steps. First, absorb it in yourself and then transfer it to the character. This is very important. You know the story of Rumpelstiltskin, the fairy story? Now, if you know someone's secret name, you have power over them. So I'm suggesting by that metaphor of that story that Zoe doesn't give up her secret name. Zoe, you could start off talking about a personal memory which was quite emotional, and then move into the text. So rather than stopping and then somehow becoming the actor, make it seamless. I still felt, even though we went together, that I should have been faithful to him. And the guilt was just amazing. Oh, my sins. I got married to a man who only knew how to get into debt. Champagne killed him. He was a terrific drinker. Are you thinking of that? So what did you see? You saw that she reproduced an emotion and another actress came, and what did she do? She went and held her hand, right? Yes, sir. So that was the kind of a natural emotion that she created in her co-actor. The line? All right. Okay, it's not the line that's important. In fact, I suggest, Zoe, that you allow yourself to even make up the lines at the moment and just go back over that again so you bring it up even more. I went away and I never meant to return. I never meant to see this river again. All right, let's go again. Why? Because we have to recreate this every night, consciously. Right? Now, how can you do that, you know, on purely inspiration? No such genius exists, Stanislavski says. Okay, be more adventurous. And just at that very moment, was my punishment. A blow straight to my heart. My little boy was drowned here, in this river. Now the thing is to de-roll. We've had that rehearsal, so you come out of it, right? Because you can go into it again. A lot of actors get caught up in holding on to an emotion because it's such a precious thing. Whereas, the thing is to let that emotion go and move into another emotion. Why? Because the script has moved. Okay? And it's like what I was saying to you yesterday, you know, otherwise you play attitude rather than specifics. Okay, so to be able to de-roll, and it's not being disloyal to the true memory of your personal experience. It's not. It's because you're a performer. Look, you use the emotional memory anywhere in the text that will help you reveal a truth, what Stanislavski calls an inner truth. When we're asked to do that emotional recall thing, I looked immediately at that monologue, but I was thinking, like, I've got nothing to call on. I've never had a little boy drown on me. But I realised, you know, situations don't have to be parallel in order for the emotions to be as intense. And I feel like I've got new understanding with her now.
So what did you see in this video? I want all of you to sit on your emotions of one personal experience invoked some emotion that she wanted to invoke. One second. My video is on in the background. I have to stop it. Yeah. Okay. Yeah, sorry. Go ahead. I'm sorry. Who was I interrupting? Sir, I was speaking. Navidha Jain. Yes, sir. Yeah, Navidha Jain. So emotions of one personal experience, she tried to invoke those exact emotions or something similar to that for a theatrical performance. So she learned how to do that and realized that the situations that do not have to be exactly similar or parallel, just the emotions has to come out. That's the most important thing that comes out. And we discussed this earlier also, that it can be the loss of a dog that you transfer to the loss of a person. It can be anything. It can be any personal emotion loss. Loss of a software, loss of a very important file on your computer. It can also be transferred to anything else if it is equally valuable. Less valuable. And what does he say about some actors clinging on to what? To that particular emotion. You have to let it go. That is the basic difference between Stanislavski and who else? Grotowski. Strasberg. Not Grotowski. We just discussed it. Strasberg is the one who believes it. And that's the Brahman Khelral was put it. Thus, Sarah will take a soul of the child. Carry your 10 heads if you're ready to go to sleep. And bring them back to stage the next day. That was what Strasberg was on. And very cleverly named his theory also method acting. So Stanislavski had to change the name of his style as method of acting. So if there is a he gets subsumed, but ultimately because Stanislavski's theory was superior, therefore it moved on and people don't remember Strasberg. Strasberg is just a matter of history. Okay. Now I'll go. Does anybody else want to react? Acha. Kunal Kaur, I noticed that your this thing doesn't have a phone as a camera. Yeah, sir, I was just bringing water. So you have a second camera. So just remember, you have a second connection. Okay, you just switched it on. Yeah, I was bringing water, sir. Okay. So the thing is, all of you must know that during the exam, no student will be allowed to face the exam the camera is on. So, and another thing, the reason why I'm telling all of you to put the camera on is, because as I repeat, I want to repeat it, there's no best emphasis that I can give, is that this is a performance course and not a mass course. Okay. Now I'm going on to the next slide. Next video.
Can you see this screen? Are you a finance professional or an accounting student? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sure of your. And we start sort of with. Can you see this, all of you? Yes, sir. Yes, sir. Yes. Can you read the word closer? Yes, sir. Okay. Script, and we mine that script. So we mine the text for clues about our individual characters. So what the character says about themselves, what other characters say about them, and what the playwright says about that character. And then we start sort of really sitting in that character's given circumstances. And we work out sort of what's at stake for our character. And it's just what's in the script. It's nothing else. We don't make anything up. It's just what's there. And then we sort of start working scene by scene with the other people in the other characters in the scene, working out what our character wants, so our objective, and working out our action. We physically, you know, put ourselves in the space and we action it. Actions are what you're doing physically in order to meet your objective, and your objective is what the character, like, psychologically wants. Like, it's their want, and actions are what they're physically doing to achieve that. That's right. And, I know it's interesting because it's, you know, you ask them a question and they go about their process and everybody goes, oh, just, you know, I've read it somewhere. Yeah, go back to academic rhythm. But because they're doing it and so they just sort of understand it kinesthetically, I think. Yeah. Stanislavski began by the idea that the emotion makes you respond. So, you know, you feel fear and then you react, your body reacts to the fear. And so he worked with actors saying, I need you to bring fear up. So we're going to use a memory from your life where you felt fear, emotional memory or emotional recall, whatever you want to call it. That works. It does work. You can go back in your life. You can feel fear. You know, it doesn't have, you can feel loss. So if a character in the play has lost someone very close to them, but you say, I never have, you say, well, what loss have you felt? So it could be a pet dying. If that's as much as extreme as it's got for you, that's fine. We'll use that because it's all relative. So they bring that up and then they find trigger objects from their memory. So they remember when they were told their cat had died and they remember how their mum told them, and then you ask them to go back to that and they're in the first person. You ask them to bring something back from it, like a clock or an object, and then that object becomes the trigger object. So when they think of that clock, they get the emotion. So it's just a process of, so finally they don't have to bring in the whole thing, but they're in the scene and they go, this is where I'm at, and they think of the clock and it all comes, the emotion comes up for them, and then they start to react in the scene or the rehearsal through that. Now what the problem with we that? We don't do that. Yeah, the problem, I hope you don't get misquoted here. the problem with that, that's so you saw what the other actor was holding his hand on her face, and that method of physical action created the feeling. This is not emotional memory. He's saying, yeah, you're not using emotional memory, you're using method of physical action. You do a certain gesture. As I've given an example, that when a judge, he announces a death sentence, he breaks the pen. That's the method of physical action. It's a way of using an object to express your frustration and what you have. Right? You can't hear me? Somebody said, Yatish Garg, can you hear me now? Anyway. Asking earlier on, the problem with that is that it's unreliable. And Stanislavski wasn't particularly worried about it, but Michael Chekhov was, and other practitioners, because it was damaging for the actor. Mm-hmm. Stanislavski doesn't seem to have worried about the actor at all in terms of the damage it did. He just wanted to find a way to make them good, mm-hmm. even if they killed them. And so then he changed his mind and thought, well, what if it's the other way around? What if it's the action that causes the emotion? So you do something first, and then as a result of doing it, you feel. So, for example, you know, I go home and my wife tells me that, you know, our son has drowned. What the actor has to do is to say, in this moment, in this scene, what am I going to physically do? What do I want? And then what am I going to physically do to want that, to get that? And then they play that. And then they play it with the intensity they think is appropriate for the
for the moment. And then you build the intensity, you go way over the intensity. So if they say, I would start to, you know, I would, well, they're doing that, so they're just kind of moving here. And then you find a verb that sort of seems to sum that up. So it's frantic and it's kind of very, very sharp, short movements. You find a verb and they do that, and you get them to repeat it and repeat it and repeat it and do it in different ways. And the idea is that by doing it, the body gives the emotion to them. They start to feel, because they go, as I did it, I got the feeling. And then you ask them about, well, what did that feel like? What's that about? And then what you do is you sort of begin a conversation between the emotion and the action. And then one can dominate the other, depending upon the actor, but there's a conversation between them both. And then by the time you get to the play, you have a score of actions, as Grotowski called them, a score of actions, which is like a musical score. And so rather than just remembering the text, they subconsciously know all of their actions. They don't have to remember them so they can repeat them, but as they're going through the scene, their body is so used to playing those things, they play them, and it all comes up for them, and they're into this mode of being able to be very present. Okay, so what did you all get out of it? Like sir, physical actions ko add karne se bhi hum emotion ko create kar sakte hai ek tarah se. Very good. Bahut succinctly thode shabdon mein aapne bahut achhi. Anybody else wants to say anything? लाइक सर ये एक मूवी बना रहे थे ना जैसे वो बोर्ड पे लिख रहे थे क्या बोल रहे थे इसको स्कोर स्कोर ऑफ एक्शंस बोला था शायद इन्होंने वो जिससे कि दोबारा यूज कर सके उन्हीं को और कुछ भी छूटे ना इनका जैसे सोरनेस वगैरह लिख रहे थे ना वो बोर्ड पे व्हाइट बोर्ड पे अच्छा मैं देखा नहीं वो आप नोट करके इनफैक्ट डाल दो बेसिकली तो ये है कि अब लिस्ट है मेरे पास मैंने यहाँ यूज किया है आई कैन यूज इट मेनी प्लेसेस दैट डिस्कशन दे हैड तो सेम मेमोरी को मैं एक पेंसिल के लॉस में यूज कर सकता हूँ तो एक गाड़ी के लॉस में यूज कर सकता हूँ तो उसको आप एक तरफ रख दो जैसे अपने हार्ड डिस्क पे सेव करके रख दो फिर उठाना है तो उठा के फिर डाल दो दैट इज व्हाट यू डू अब कुछ एक्टर ऐसे होते हैं अब जैसे आप बहुत टाइम पर ऐड करोगे तो धीरे धीरे आपको क्या होगा कि रिफ्लेक्स में ही आप दो मिनट के लिए अपना इमोशन में डाल के अपने निकाल लोगे तो पीछे में डाल जो एक्टर सालों से काम कर रहे हैं जैसे मैंने करीब 50 नाटकों में काम किया मेरी जिंदगी निकल गई करते तो मेरे को इतना कॉन्शियसली करना नहीं पड़ता और रिफ्लेक्स बन जाता है कि किया उसको किया वो आपकी पर्सनैलिटी ट्रेड भी हो जाती है आपकी पर्सनैलिटी ट्रेड में बन जाती है दैट इज जस्ट मूव ऑन यू कैरी योर इमोशंस एंड मूव ऑन सो लेट मी सी देयर इज वन मोर वीडियो इफ इट इज देयर देन आई प्ले The video is over. Now what I want all of you to do is just take an effort of carrying an internal conversation. आप में से हिम्मत वाला चाहिए कोई हो जो इस चीज को बोल्डली कर सके अभी हिम्मत करके कि आपके अंदर कोई चीज चल रही है और उसको आप दिमाग में करते हुए आप किसी भावना को एक्सप्रेस करने की कोशिश करो
I know it's very difficult. I'm not expecting that anybody can do it. But anybody wants to make an effort, there's no harm. Does anybody want to try? Navidha? Yes, sir. You want to try? Sir, I don't think I'll be able to do it. Who wants to try? मतलब सर किस चीज का इमोशन बनाना है मतलब कैसा इमोशन बनाना है वो समझ में नहीं आया नहीं ये इमोशन वाला नहीं कह रहा हूँ मैं कह रहा हूँ अंदर में एक कन्वर्सेशन चल रही है आपके पास कोई किसी के पास पहले कोई चैप्टर पढ़ा है जिसको पढ़ के कोई कहना चाहता है अगर वैसे नहीं है तो डज एनीबॉडी हैव अ बुक अराउंड फ्रॉम व्हिच यू वांट टू रीड अ नॉवेल और अ बुक और समथिंग लाइक दैट थोड़ा आपकी झिझक से निकलना पड़ेगा श्रियांशु सर कोई नॉवल तो नहीं है पास में अभी कोई ज्योग्राफी की किताब हो सर लाइक व्हाट काइंड ऑफ इंटरनल टॉक आर यू एक्सपेक्टिंग आई एम जस्ट टेलिंग यू टू रीड समथिंग देन शो मी योर The thoughts that are going in your mind and then be ahead of that. जब तक experiment हो करोगे घबराना. So I actually after reading about the method of acting, I was having a few thoughts in my mind. Okay, then do it. So like before reading about the method of acting, I used to think that the Heath Ledger became famous. That must be the true way of acting. वो famous हुआ क्योंकि उसकी तरीका अच्छा था. बट अब ये पढ़ रहे हैं तो लग रहा है कि नहीं वो थोड़ा एक्सट्रीम था वो लक से सही हो गया एक बार बट हर बार सही नहीं होगा और उसके नेगेटिव इफेक्ट्स भी पड़ते हैं बट फिर भी मेरा मन कहीं कहीं सोचता है कि मतलब ऐसे कौन से एग्जांपल्स हैं जो मेथड ऑफ एक्टिंग से उस लेवल तक पहुंचे हों जहां हीथ लेजर पहुंचा था सो आई वाज जस्ट थिंकिंग लाइक दैट देन आई रियलाइज कि अगर बॉलीवुड की साइड में देखो तो इतने ऐसे लोग मिलते नहीं कि जो हीथ लेजर जैसे मेथड एक्टिंग टाइप करते हों राजकुमार राव ले लो एक एग्जांपल हो सकता है बस उसके अलावा मुझे कोई एग्जांपल नहीं मिला जो ऐसा हो कि जिसने अपनी पूरी मेथड एक्टिंग करी हो और एक अंधाधुन का अगर एग्जाम्पल लूँ मैं तो उसके अंदर आई डोंट थिंक उसने मेथड एक्टिंग की थी बट ही डिड मेथड ऑफ एक्टिंग वो अंधा था उसके अंदर उसने मेथड ऑफ एक्टिंग की थी उसकी इसका इंटरव्यू पढ़ा था मैंने कुछ टाइम पहले So these were the thoughts I was having inside my mind, like while going about the method of acting. And do you know that while you were talking, an internal conversation was also going on in your mind? Did you realize that? Yes, sir, a bit. So that is an internal conversation that you could capture and put it in your performance. Get my point. Somebody else wants to make an effort. पहले ताली बजा भाई यार. Like sir, we have to show our emotions. जो हम सोच रहे हैं उसमें जो emotions आ रहे हैं वो face पे show कर रहे हैं या हमें बताना है कि हम क्या सोच रहे हैं? नहीं वो show नहीं कर रहा था. Unconsciously हो रहे थे अगर आपके चेहरे को मैं ऐसे करके देख रहा था. ऐसे चेहरे कि वो हाव भाव चल रहे हैं कि नहीं चल रहे. वो चलते हैं. सबके चलते हैं. मतलब ऐसा नहीं वो उसको दिखाना नहीं है. वो तो अंदर उससे उसको अपने एक्सप्रेशन लाने हैं. सर ये वही वाले है क्या जैसे जब मैं कुछ भी बोलता हूँ तो मेरे मन में यूं चलता रहता है कहीं मेरी बेइज्जती ना हो जाए कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए आपने एक बहुत दुखी रग को पकड़ लिया है सब एक्टर्स जब ग्रुप डिस्कशन होता है इंटरव्यू होती है आपका तो उसमें वही जो बेशरम होते हैं वही आगे निकल जाते जो झिझकते हैं कि मैंने बोल दिया तो लोग समझेंगे आप ये चीज मैंने पहले ही क्लास में आपने बोला आप हमेशा ये सोचिए कि दूसरा मेरे से ज्यादा हमेशा इसका मतलब नहीं है बदतमीज हो जाओ इसका मतलब ये है कि तभी आपके कॉन्फिडेंस आएगा अगर आप
अगर आप गलत भी सोचते हो दूसरा बोलेगा, दूसरा दूसरा वाला भी झिझकेगा कि मैंने इसको कॉन्ट्राडिक्ट कर दिया तो कई लोग मुझे समझ। और अगर वो है, अगर वो द बोल्ड पर्सन को आपको कॉन्ट्राडिक्ट करता भी तो क्या हो गया, डिस्कशन कैसे होगी, तभी तो होगी वार्तालाप कैसे होगा। जब तक दो टू साइड्स ऑफ अ कॉइन जब तक हम लोगों की निकल के नहीं आती तब तक आगे डिस्कशन हो ही नहीं पाती। Am I right? Yes. Yes, sir. So, इसीलिए I want somebody else. Now, see this as an experimental workshop. अभी we studied probably the most significant theory in the world today. Cinema में it is ruling the theater, और theater में भी it is ruling. दो हालांकि Grotowski बहुत जबरदस्त वो है method of acting है, but by this I don't mean it as method of acting, but as a particular procedure of acting that we will do when we go on and study Bhadra Sankalpa or we study that technique also. So, abhi I want somebody else also to make an attempt. Okay, sir. May I come, sir? Haan, bilkul. Dishant, sir. Yes, Dishant, I can hear you. Oh. सर मैं कभी कभार सोचता हूँ, मेरे को ऐसा लगता है कि जो करियर ऑप्शंस के लिए कि तुम्हें जो पैशन है तुम्हारे लिए वो अच्छा है या फिर जिसमें गुड सैलरी है वो जो अच्छी है। लाइक अगर मेरे को चूज करना है कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में बट मेरा पैशन है सिविल इंजीनियरिंग, मेरे को क्या चूज करना चाहिए। बट फिर मेरे को लगता है कि यार अगर हमारा पैशन अगर अच्छा है ना, जब मतलब पैशन में हमें जाना है तो हमारा मन करेगा करने के लिए कुछ चीजें। तो अगर मैं कंप्यूटर साइंस में चला भी गया तो मेरा मन नहीं कर रहा लेकिन वहाँ पढ़ने का, तो मैं वहाँ अच्छा नहीं कर पाऊंगा, तो मेरी वहाँ अच्छी सैलरी होगी ना होगी ये पता नहीं है। बट अगर मैं मेरा पैशन सिविल में है और मैं सिविल में जा रहा हूँ तो मैं वहाँ कुछ ना कुछ अच्छा कर ही लूंगा। लाइक मैं कभी कभार ये भी सोचता हूँ कि जो टैलेंट होता है ना, एक टैलेंट होता है नेचुरल होता है जो बचपन से होता है, एक होता है जो हम बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं अच्छा टीटी नहीं खेल सकता, टेबल टेनिस नहीं खेल सकता, मैं खेल सकता हूँ, मेरे को प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी। लेकिन कुछ बच्चे जो है नेचुरल से हैं कि वो फर्स्ट टाइम अगर उसने रैकेट उठाया तो फिर भी वो अच्छा खेल सकता है। तो कोई भी ऐसी कला नहीं है जो हम कर नहीं सकते हैं, बस हमें थोड़ी प्रैक्टिस की जरूरत चाहिए होती है। तो ये तो आपने अपनी दुविधा बताई। सर दुविधा नहीं, मेरे मन में जो आ रहा था बोल दिया मैंने। आपने पहला क्लास अटेंड किया था जिसमें मैंने अपना एक्सपीरियंस बताया था? जी सर। जब हम फ्लड्स में फंस गए थे कॉल कर था, बताया था मैंने आपको? सर ये नहीं बताया सर आपने। वो अलग से बात करेंगे, आपकी लिए वो जो प्रॉब्लम है ना, अभी हम मेथड एक्टिंग पे ही काम कर रहे हैं। सर या तो आप एक सीन सिनेरियो एक डिस्क्राइब कर दो, हम उसके बेसिस पे अपने थोड़े पास्ट एक्सपीरियंस थोड़े से इन्वोक करके ट्राई कर सकते हैं। मैं अगर करूंगा तो फिर मैं वर्कशॉप का हिस्सा हूं। आई वांट, मैं आप लोगों को प्रोवोक करना चाहता हूं, आई वांट टू गेट यू आउट। आपके लाइफ में कितने एक्सपीरियंस होंगे? आज सुबह ही आप कहाँ, अभी हॉस्टल में रहते हो घर पे रहते हो? कहाँ रहते हो? घर पे सर। पिछले दो तीन दिन में आपके पर्सनल लाइफ में कोई इंसिडेंट हुआ हो जहाँ आप रिएक्ट करने लगे हो? कुछ भी उसको निकालो, अपने अंदर से निकालो। मैं अपने निकालूंगा तो मैं ही कर रहा हूँ, वो तो करना नहीं। अगर मैं अभी इमीडिएट चीज की बात करूँ, मुझे तो अभी वही हो रहा है, मतलब मन में यही चले जा रहा है कि बोलू नहीं बोलू, बोलू नहीं बोलू, एंड अगर बोलू तो क्या बोलू, लाइक कौन सा एक्सपीरियंस। सोचने लगा हूँ कि ये बोलू, अगर ये बोलूंगा तो मतलब ये ठीक रहेगा क्लास में या नहीं। जैसे अभी रिसेंटली क्या हुआ, थोड़े दिन पहले हम लोग, जैसे मेरे दोस्त हमें स्कूल गए थे, तो हम उसी की याद, मतलब अपने स्कूल के जो भी हम क्लासेस में करते रहते थे हंसी मजाक, वो सब याद करने लगे थे। दैट वॉज वन एक्सपीरियंस अभी जो मेरे दो तीन दिन से मेरे मन में चले जा रहे हैं, क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले आई मेट माय फ्रेंड्स एंड देन वी वेंट टू आवर स्कूल, सो अभी दो तीन दिन से वही मन में चल जाते हैं, लाइक व्हाट आर यू यूज्ड टू डू। एक इंसिडेंट ऐसा हुआ था मेरे स्कूल में, पता नहीं बोलना चाहिए। एक बार हमारे स्कूल में पंखा चल रहा था ऊपर, एंड दैट फैन पता नहीं कुछ लू कोई स्क्रू लूज था या जो भी है, एंड वो गिर गया मेरे ऊपर, एंड पूरा fan मतलब blade bend हो गया, and that was like one incident which became quite famous throughout the school, and we started remembering that as well. ऐसे काफी चीजें भी remember, like that was one experience अभी दो तीन दिन से यही चल रहा है because ठीक है।
ठीक है, अब आपके मन में जो दुविधा थी उसके बारे में आपने बताया, आप इस दुविधा को आप कहीं किसी डायलॉग में इस्तेमाल कर सकते हैं कि मैं लैपटॉप खरीदूं कि डेस्कटॉप खरीदूं। उसके बाद अब ये जो आपकी दुविधा है वो मैं आई वांट समबडी एल्स टू ट्राई दैट एक्सपेरिमेंट, कि इसकी जो दुविधा है कि मैं बोलूं या नहीं बोलूं, बोलूं दूसरे के लोग क्या समझेंगे, उस चीज को आप तो किसी और, मैं लैपटॉप और डेस्कटॉप अपनी तरह बोला, अपनी तरह से आप बोलो कि आप एप्पल लेना चाहते हो कि दूसरा वाला सिस्टम लेना चाहते हो, तो ये कुछ भी कोई भी चीज हो सकती है ना सर। वो थोड़ा धक धक वाला था ये सर, लैपटॉप डेस्कटॉप वाला सर थोड़ा धक धक वाला नहीं है। नहीं तो कुछ निकालो आप धक धक का, आपकी लाइफ बहुत धक धक, स्टूडेंट की लाइफ बेस्ट फ्रेंड धक धक होती है। बेस्ट फ्रेंड को चूज करना है आज, ये सर बता रहा था नितिन को मैं धक धक वाला। बेस्ट फ्रेंड को चूज करना है या गर्लफ्रेंड को, ये ठीक है नितिन भाई तेरे आइडिया वो भी है ना सर, के पास्ट में हुआ होना चाहिए ना हमारे साथ ऐसा कुछ, सर ऐसा कुछ जब तो सर उसको उतार पाएंगे। अच्छा आपके साथ नहीं हुआ, शायद शान के साथ ऐसा हुआ है तभी उसने। हाँ हो सकता है सर, आपके साथ नहीं हुआ है, दैट इज गुड सबडी है, दूसरों को मौका, आपने काफी स्टेज संभाल लिया, आपका कुछ कह नहीं पाए, कौन बोलेगा असर बहता। आप बहुत देर से चुप बैठे हो, सर जैसे मेरे साथ हुआ है, फ्राइडे को मेल आया कि संडे तक दिल्ली पहुंचो, मैं बॉम्बे में रहता हूँ, तो फिर मुझे बाय ट्रेन से मुझे अराउंड 25 आवर्स लगते हैं, मुझे जल्दी से निकलना पड़ा और जिसके लिए निकला वो आधा काम हुआ, लाइक दो चीज़ों के लिए निकला था और एक ही काम हुआ, तो काफ़ी हेक्टिक हो गया। और वापस आते टाइम मुझे फ़्लाइट नहीं मिली क्योंकि मेरी जो RT-PCR रिपोर्ट मांगी जो महाराष्ट्र में रिक्वायरमेंट है, तो फिर इस वजह से मेरी फ़्लाइट छूट गई। तो फिर इसको हम एक डायलॉग के साथ रेप्लिकेट कर सकते हैं, मुझे ये जवानी है ये जबरदस्त एक्सपीरियंस बताया आपने, तो ये जवानी है दीवानी का जो डायलॉग है कि कुछ भी कर लो कुछ ना कुछ तो छूटेगा ही, ये तो आपने शब्दों में कह दिया, मुझे एक्टिंग चाहिए भैया। ये तो आपने एक लेखक का काम कर दिया, अब करके बताओ। अब आपके पास टेलीग्राम आया है, मैंने आपको भी टेलीग्राम सुनाया, अब उसे आगे लेके जाओ। मतलब कैसे कुछ थोड़ा एग्जांपल देके बता दो सर, कह रहे मेल आया अभी आपके पास, किस संगत तक आना है। मैं पोस्टमैन हूँ और मैंने आपको टेलीग्राम दिया है जो आपने बताया, ये लीजिए सर आपके लिए टेलीग्राम, इस पे साइन कर दो, करिए हाथ निकालिए करिए। हाँ कर रहा हूँ। हाँ मतलब आप किस चीज की बात कर रहे हो कि मुझे मेल आया था यार, टेलीग्राम दिया है, उसको खोलो फाड़ो, खोलो पढ़ो उसको, और फिर मम्मी देखो मेरे पास ये मैसेज आया, फटाफट सोचो। अच्छा अच्छा अच्छा, तभी एक्टर बनोगे ना, मैं कैसे करूँगा, तो करोगे तो कर ये सोचते ही रह जाओ। ओके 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 ओके, अच्छा तो मेरे को आपने टेलीग्राम दिया तो मैं ये अब खोल रहा हूँ, बताओ बस करो। अरे यार ये मैसेज आया है और अब ये फ्राइडे को बोल रहे हैं कि संडे सुबह तक पहुंचना है, तो हम कैसे पहुंच पाएंगे, क्योंकि हमें पहुंचने में तो 25 घंटे लगते हैं और अब कोई फ्लाइट और कोई ट्रेन भी नहीं है, तो हम कैसे पहुंचेंगे। बस हो गया, ठीक है, वेरी गुड, उसका टाइम बहुत ठीक है। कोई बात, एनीबडी एल्स वांट्स टू मेक एन एक्सपेरिमेंट।
टेलीग्राम वाली सिचुएशन पे। हाँ बोलो करो, तो नहीं कोई भी, हर एक आपकी मर्जी है। टेलीग्राम वाली सिचुएशन पे सपोज द मेल वाला आया हुआ है, भैया एक मिनट चाय बोल रही है, चाय बोल रही है, एक सेकंड माँ सीजर को पकड़ो, डॉगी भाग रहा है मेरा, एक सेकंड भैया रुक जाओ हाँ पकड़ लिया माँ इसको पकड़ो हाँ भैया लाओ। यार 25 घंटे में जाना है और टाइम ही नहीं है बिल्कुल भी, कैसे होगा ये सब माँ, क्या करना चाहिए? तो थोड़ा सा ऐसे थोड़ा आप इमोशन लेके आए, थोड़ा मूवमेंट लेके आए उसमें, दैट्स इम्पोर्टेंट। आई थिंक इट वाज वेरी प्रॉब्ली द बेस्ट अटेम्प्ट सो फार, राइट? सो यू डिजर्व अ बेटर बिगर अप्लॉज, प्लीज एवरीबॉडी गिव एन अप्लॉज। ओके कुश, नाउ यू मूव द बोट अ लिटिल फॉरवर्ड, नाउ यू रॉक द बोट, समबडी एल्स। आप लोगों की झिझक तोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, निकल के आओ आप। Aishani, you want to try? I'm picking people at random because खुद कोई भी आ गया। Sir, same scenario पे or should I think of some other internal monologue or उस पे emotions put trigger? Your own. My own. अपनी किश्ती खुद चला। अगर उस पे कर रहे हैं उस पे करो, किसी और पे करना कुछ और। Okay, I will. Should I like narrate whatever is going on in my head ताकि सबको समझ आए, या मतलब ऐसे? आप अगर उसको act कर सकते हो ज़्यादा अच्छा है, नहीं कर सकते तो narrate कर। So there was this one time when my friends and like I was going to shift, so my friends and all decided कि ठीक है, we'll do one last reckless activity before we leave. So we snuck into my old school and मतलब हम लोगों ने wall jump करके we snuck into my old school and हम मतलब हम लोगों ने कुछ ऐसा किया नहीं maybe, but like there were new rooms and stuff, तो मतलब बहुत renovation वगैरह हुआ था, तो we were like looking around and going like oh okay, ये नया है, इधर एक एक्स्ट्रा रूम है, that looks वेरी न्यू, लाइक यू आर गोइंग अराउंड एंड लाइक एक्सप्लोरिंग द लाइक जो भी हुआ रेनोवेशंस के बाद, एंड वी फाउंड अ न्यू म्यूजिक रूम जहाँ पे देर वर लाइक सो मेनी अदर इंस्ट्रूमेंट्स एंड स्टफ, एंड वी वर लाइक ओके, मतलब हमारे साल में तो ऐसा सब कुछ कर नहीं पाए, बट ठीक है, आप यू वांट टू डू न्यू स्टफ तो इट्स फाइन, ओके नो प्रॉब्लम। तो हाँ, तो वी वेंट टू द म्यूजिक रूम एंड वी लाइक वही सिंस द डोर वॉज लॉक वी लाइक जम्प थ्रू द विंडो, और हम लोग जाके एवी पियानोस प्ले कर रहे थे एंड स्टफ, एंड देन हाँ मतलब वी लाइक स्टेड देयर टिल 12 और समथिंग एंड देन वी लेफ्ट। तो दैट वाज आवर वन रेकलेस एक्टिविटी, एंड इफ यू थिंक अबाउट इट देयर वुड बी अ लॉट ऑफ मूवमेंट इन्वॉल्व, मतलब we I could act a lot but abhi space nahi hai to I can't. Okay, the interesting story is very interesting, and if you can you know aap jaise abhi aap jagah pe baithe ho aur aapko ye batana mushkil hai ki main yahan pe hu, to beech mein aap you can combine narration with acting on, you get my point? abhi are in a very tough situation, all of us. We are frozen on the screen. So, अब मैं कैसे करूँगा? मैं क्या करूँगा? I can mix narration with acting. अरे यार मैं सो रहा हूँ यहाँ पे। बाबूजी चाय पियोगे? किसने मेरी नींद खराब कर? अरे समझ में नहीं आता तेरे को, मैं सो रहा, दिखा नहीं तूने? दिखा दिस गाय। I was sleeping and this body. ये मेरा narration part आ गया. Get my point? So you can combine this. You see, we have to discover new methods of performance because of COVID, right? So, usko agar unko improvise karna hai yahan pe,
तो मैं कैसे करूंगा? ओके, आई हैव वन थॉट इन माय माइंड. ओके, यार ये लोग सही में, मतलब तो ये सोच, हम लोग 8 साल से स्कूल में थे, 8 साल, तब इनको कुछ म्यूजिक का कुछ पढ़ा ही नहीं था. एक जो म्यूजिक रूम था उसको उन्होंने बदल दिया ताकि ऑडिटोरियम में जिम इक्विपमेंट्स रख सके, और अब तो देख पियानो. Very good. Everybody can applaud Aishan. See, what I'm going to do is, I'm going to break you up into groups, and that will be based on roll number. You cannot choose your partners. Okay. And 8 of you have all, there are 4 TAs and there are 32 of you. 8 of you have been assigned to 1 TA. Each TA will be handling 2 groups of 4 students each. ठीक है? आप लोगों को पहला एक्सरसाइज एक मैं दूंगा at the correct time after completion class, जिसमें आपको एक अपना एक छोटा सा playlet create करना पड़ेगा through Google Meet or through Zoom, and then you will create based on your own personal situation. इस तरह की चीजें करते रहेंगे. तो ये मैं जस्ट आपको एक छोटा trailer दे रहा हूँ. रिकॉर्डेड प्ले होगा या फिर लाइव प्ले है ऐसे? वो तो नेटवर्क इश्यूज वगैरह छोड़ो, देखा जाए. होगा तो लाइव. ठीक है. इट कैन नॉट बी एडिटेड. इट कैन नॉट बी एडिटेड. जो भी होगा लाइव होगा. अगर उसकी रिकॉर्डिंग हमने ऑन की है तो हो जाएगा. नहीं हो ठीक है. लाइव होगा तो आप लोग आपस में करके इतनी इम्प्रोवाइजेशन छोटा सा सिचुएशन हो, इसमें 4 लोग मिलकर आपस में बात करें और एक छोटा सा छोटी सी कहानी बन. जैसे अभी इन्होंने बहुत अच्छा किया. आयशानी यू वाज द वन ना हु डिड दिस. सो शी हाउ स्पॉन्टेनियस शी वाज. आप सभी हो सकते. आपको अपने अंदर से उसको जो झिझक है उसको तोड़ना है. दैट इज द होल पर्पज ऑफ doing this course, that you people have to become good public speakers. We'll have a debating competition also. Bahut kuch karenge. This will be enjoy, but you will grow as people. Right? Now, somebody else wants to make an effort? Yes, sir. Great. Sir, matlab ye story aise hai ki aaj tak ka मैं ऐसे सोच रहा हूँ कि आज तक का थिएटर कोर्स बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन आप कहोगे कि अब तुम्हें अपनी तरफ से कुछ क्रिएटिविटी बनानी है. और फिर मैं ऐसे सोचूंगा कि मैं सोच रहा था कि मतलब मेरी क्रिएटिविटी तो बहुत कम है, मतलब तो मैं कंटेंट राइटिंग बहुत कम है, तो कुछ नहीं बोल पाऊंगा मतलब इसमें. आप जो कर सकते हो आप करो. यस सर. स्टोरी कोई क्रिएटिविटी की चिंता मत करो. आप जैसे आप कह रहे हैं मेरी कम है, तो अगर ये सोचते रहोगे पूरी जिंदगी निकल जाएगी. आप 40 साल के हो जाओगे और आप तो उस चीज को ओवरकम नहीं कर पाओ. यस सर. ये सोचो ही मत कि मेरी क्रिएटिविटी कम है. आप अपने माँ बाप से बात करते हो उस टाइम क्रिएटिविटी कहाँ जाती है? जब मम्मी से लड़ाई करते हो उस टाइम क्रिएटिविटी कहाँ जाती है? जब जिद करते हो कि नहीं मुझे ये बैट लेके दो, उस टाइम क्रिएटिविटी कहाँ से आती है? तो वो नेचुरल अपने सब लोगों को अपना भाई बन समझो, सब लोगों को अपना दोस्त समझो, और एंड देन go ahead and move on in life. That is the only way to do it. Because life is very cruel. Agar aap sochte reh jaoge to log aage nikal jayenge. Aap sochte reh jaoge. To pehli cheez to aap ye nikalo apne man se. Yes sir. That's why I isliye maine bola sir. Haan acha. Aapne bola ye bhi courage chahiye, kehne ke liye courage chahiye. Meri ek student thi, she तो उसने एक सेंटेंस नहीं बोला जाता था, यू नो. एंड शी केम इन टू थिएटर अर्ली 2013 और 14 में जब मैं आया था, तो शी गॉट A- इन थिएटर एंड शी इज अ वेरी सक्सेसफुल IT इंजीनियर. तो
she overcame it. She told me ki mere mein jhijhak tha. Ye hai. There was one who had stammering usi 15 din pe khatam ho. So that is the power of this. Abhi hum log camera on kiya, sab ek dusre ko dekh rahe hain. Hamari sharam ja rahi hai. Yes. Iske piche bhi ek idea thi ki kyun main aap logo ko camera on kar raha hai. आपके वो अपना वो सामने नेम प्लेट लगा दी, आपके बैठे हो, सुन रहे हो, क्या कर रहे हो, लेकिन आप लाइमलाइट पे हो, आप स्टेज पे हो, सब लोग स्टेज पे हो, सब एक दूसरे को देख रहे हो, तभी तो आपकी झिझक जाएगी, है कि नहीं? यस यस सर. ओके, नेक्स्ट हु वांट्स टू ट्राई समथिंग? सर मैं इसे प्ले करना चाहता हूँ. हैं? मैं इसे प्ले करना चाहता था, मतलब इस स्टोरी. हाँ करो. वो आज तक का तो थिएटर का कोर्स होते थे चल रहा है. क्या सर ने कहा है कि कंटेंट बनाना है. अरे मेरे तो कंटेंट बिल्कुल नहीं बनता यार, क्या करूंगा. ऐसा सर बन गया कंटेंट, जबकि मन की दुविधा है उसी को अपने कंटेंट बना. आफ्टर ऑल लाइफ की सिचुएशन में ऐसी भी सिचुएशन आती है आपको कुछ बनाना है, करेक्ट? यस सर. तो वो निकल के आ जाती है. तो स्टोरी तो बनती है अगर आप लाइफ पे से छीनोगे, इमोशनल मेमोरी जिसे बोलते हैं, छीनो के उसको डाल दोगे तो आ जाएगा, ठीक है ना. नेक्स्ट हु वांट्स टू ट्राई? ध्रुव. सर आई हैव दिस वन एक्सपीरियंस. जब मैं 8th क्लास में था तो मैं सरिस्का गया था स्टार गेजिंग करने. तो वहां पे वो बहुत महंगे टेलीस्कोप्स होते हैं और बहुत प्रिसाइसली कैलिब्रेटेड होते हैं, मतलब आप उन्हें हल्का सा भी हिलाओ तो वो बहुत ज़्यादा मूव हो जाते हैं. तो आप वो चीज़ जो पहले देख रहे थे वो देख नहीं पाते आप. तो वहाँ रात में हमें स्टार गेजिंग करवाते हैं. तो मैंने टेलीस्कोप अपना ऐसे ही, मैं ढूंढ रहा था ऑब्जेक्ट्स को, तो मेरा टेलीस्कोप एक चीज़ पर फिक्स हुआ था जो कि मतलब सिर्फ मैंने देखी. वो बहुत मैजेस्टिक चीज़ थी, आई कॉन्ट डिस्क्राइब इट, बट आई वॉन्टेड अदर्स टू सी इट. तो मैंने अपने दोस्त को भी बुलाया था देखने के लिए, बट जब तक वो आया तब तक वो फ्रेम से जा चुकी थी चीज़. और मैंने दोबारा बहुत बार उसी जगह पे टेलीस्कोप एम करने की कोशिश करी, बट आई वाजंट एबल टू लोकेट इट. तो आई कुड ट्राई टू एक्ट दैट. गो अहेड. यस सर. ओए इधर आ, इधर आ, ये देख दिख रहा है क्या तुझे? देखना ध्यान से देख यार, ला मुझे देखना दे. कहाँ गया यार? अभी तो यही था सर, बेसिकली यही था. आयुष आप कुछ करना चाहोगे? सर कोई लाइक पास्ट एक्सपीरियंस अभी ऐसा है नहीं जिसमें कुछ ऐसा सेल्फ कुछ हुआ मोनोलॉग टाइप, इंटरनल मोनोलॉग. बट लाइक मैं एक्ट नहीं करना चाहूंगा, आई कैन लाइक एक्सप्रेस कि हुआ क्या था सीन. वेट अ सेकंड सर. यस सर. आई एम ऑडिबल ना? ओके. सो सर लाइक मैं भी हॉस्टल शिफ्ट हुआ था तो 4 दिन पहले लाइक एक बंदा था, वो लाइक थोड़ा फाइटिंग सीन था वहाँ पर, वो मेरे से थोड़े मजे ले रहा था. तो लाइक मेरे को बहुत ज़्यादा, मैं अपने आप से बात कर रहा था बहुत ज़्यादा कि लाइक मेरे को क्या करना चाहिए था. मैंने उस बात को बहुत फन में ले लिया, मैंने थोड़ा मेन मतलब कुछ एक्ट नहीं किया. सो लाइक मैं सोच रहा था कि क्या मेरे को एक्ट करना चाहिए था, या मैंने जितना हल्के में बात को ले लिया उतना हल्के में लेना था. हो गया? यस सर. नविधा आप तो आप कुछ बाहर निकलो. पर एक्चुअली कल मैं एक दोस्त के घर गई थी, तो उधर जाते समय हम मेट्रो से गए थे, मैं और मेरा एक और दोस्त. तो ऐसा हुआ कि हमें मेट्रो स्टेशन का रास्ता ऐसे पता नहीं था उस एरिया का, तो हम घूम, तो हमने पहले 2 मेट्रोज मिस करी. उसके बाद हम एक स्टेशन पे गए, घूम फिर के हम वापस प्रीवियस स्टेशन पे आ गए. तो हमने ऐसे आधा घंटा पूरा गोल गोल घूमा. तो सर उसको थोड़ा ट्राई फिर से करना.
इसको एक्सप्रेस करो. सपोज आपके एक बहुत वो आपको एक सहेली फोन करती है और पूछती क्या क्या सुना है उसको ये स्टोरी में सुनाओ. तो बोलो यार आज कितना दिया. ओके तो अरे हमें उसके घर जाना था ना तो मैं तेरे को बताती हूँ क्या हुआ. पहले तो हम मेट्रो स्टेशन पे गए. उधर दो प्लेटफॉर्म थे, एक से आ रही थी और एक से जा रही थी. तो हमने तो ऐसे कॉमन सेंस लगा के पता नहीं हमारे का क्या दिमाग वगैरह चला, बट हमें लगा कि एक से आ रही है एक से जा रही है. बट सीन ऐसा था कि एक ही प्लेटफॉर्म से दोनों ट्रेन्स आ रही थी और जा रही थी. तो अब हमें पता नहीं, अब हम उस ट्रेन को देख ही जा रहे हैं, हम उसमें से बंदे आ रहे हैं बंदे जा रहे हैं, वो भाग भाग के बंदे आ रहे हैं अपनी दूसरी मेट्रो स्टेशन मेट्रो पकड़ने. हम उनको ऐसे देखे जा रहे हैं कि ये क्या हो रहा है, ये मेट्रो इतनी देर से रुकी ही हुई है. तो हमें बाद में ऐसे रियलाइज हुआ सडनली कि ये ही मेट्रो वापस पीछे जाएगी. तो फिर हम उस मेट्रो में घुसे, हम आराम से बैठ गए. हमें दूसरी मेट्रो चेंज करनी थी एग्जैक्ट नेक्स्ट स्टेशन पे. तो फिर हम गए दूसरे स्टेशन पे और फिर हमें पता चला कि वो मेट्रो वापस ही उसी स्टेशन पे आ रही है. तो हम गए पहले एक मेट्रो स्टेशन पे, फिर दूसरे मेट्रो स्टेशन पे और तीसरे मेट्रो स्टेशन पे जो मेन स्टार्टिंग पॉइंट था. तो हमने ऐसे बहुत आधा घंटा वेस्ट किया क्योंकि हम बहुत ज्यादा स्मार्ट लोग हैं और हम ऐसे इंजीनियर्स बनेंगे ट्रिपल आई टी दिल्ली के. देखा कितना लाइवली बना दिया आपने. Moment you started acting, yes. First you really became very interesting. Thank you. It was worth waiting for you to have done that. Thank you so much. तो मेरे पास एक story है अगर मैं हाँ सर. तो ऐसा था सर कि मैं मुंबई में रहता ना तो local trains चलती है सर. तो यहाँ पे हम लोग को अंधेरी से पनवेल जाना था. तो वहाँ हमें और अंधेरी से पनवेल ऐसा होता है कि मुंबई में कि लोकल ट्रेन हर 5 मिनट में आते हैं स्टेशन, बट कुछ स्पेसिफिक स्टेशन होते हैं जो डिफरेंट लाइंस में कनेक्ट होते हैं जहाँ पे सिर्फ 3-4 बार ही ट्रेन आती है. तो हमारा बास्केटबॉल मैच था पनवेल में एंड देन फिर हमें वहाँ पे ट्रैवल करना था. तो हम सब हम लोग टोटल 12 पीपल थे. तो हम 11 के 11 पहुँच चुके थे स्टेशन पे और ट्रेन हमारे एग्जैक्ट सामने थी और ट्रेन जस्ट लीव करने वाली थी थोड़े ही देर में. और मेरा एक दोस्त आया नहीं था एंड देन उसने कहा मुझे कॉल करके कि ब्रो मैं जस्ट स्टेशन के बाहर ही हूँ, मैं आ रहा हूँ भाग के. एंड देन पता नहीं क्यों मेरे दिमाग में ऐसा कुछ हुआ, मैं भागते हुए गया वो लोकोमोटिव ड्राइवर के पास. मैं बोला भैया 2 मिनट रोक लो, आप बस 2 मिनट ट्रेन रोक लो, मेरा दोस्त आ रहा है नहीं तो हमारा ट्रेन छूट जाएगा और हमें घूम के जाना पड़ेगा. और वो बोल रहा सर आपके दोस्त के हिसाब से हमारी ट्रेन नहीं चलती है, हमारा शेड्यूल है उसके हिसाब से हम ट्रेन चलाएंगे. तो ये जब भी इस मोमेंट के बारे में जब भी हमने फ्रेंड्स के बारे में साथ बात करते हैं तो रियलाइज होता है कि कितना स्टूपिड मोमेंट था कि उसको जाके हम बोल दें सर आप 2 मिनट ट्रेन रोक लो, मेरा दोस्त आ रहा है. आप लोग एक ऑब्जर्व करो कि इवन व्हेन यू आर रिलेटिंग द स्टोरी एज वी आर गोइंग अलोंग योर बिहेवियर बिकमिंग मोर लाइवली द वे यू आर प्रेजेंटिंग. सो स्टोरी टेलिंग इज ऑल्सो एन आर्ट. And you can make the same story lively and you can make the same story boring depending upon how you do it, right? अभी आयुष ने इनएक्ट नहीं किया लेकिन वो बोलते बोलते इनएक्ट भी करना शुरू किया. या सर वो मेरे को थोड़ी बोलने की हेजिटेशन है, मैं सोच रहा था कि एक्ट करूं. नहीं मैं अभी दूसरे आयुष की बात कर रहा हूं. अच्छा ओके सर. जो अभी इससे अभी बात. Okay, anybody else who hasn't sir, started? मैं करूँ. कौन नितिन? Yes sir. आप तो काफी अच्छे अटेम्प्ट कर चुके हैं. नहीं सर एक बहुत तगड़ी चीज याद आ गई मेरे को. अच्छा चलो चलो बताइए. सर मान लो सर सच्ची बात है सर, एक भी मनगढ़ंत कहानियां नहीं बनाऊंगा सर मैं. कहानियां बना लो भैया ये थिएटर है. नहीं नहीं सर सर सच्ची में ज्यादा मजा आएगा. तो सर आयुष मेरा दोस्त है, यही जो अभी बोल रहा था, ये नहीं इससे पहले वाला आयुष. हम ये है और एक रमन मेरा दोस्त है. तो रमन है मेरे जैसा, थोड़ा उसकी जेब थोड़ी सी ढीली रहती है मेरी तरह. तो आयुष थोड़ा भाई स्टैंडर्ड का बंदा है वो. हम रेस्टोरेंट में गए थे. सर बना रहा है झूठ बोल रहा है झूठ बोल रहा हूँ मैं. दिशांत भाई माइक खोल, दिशांत माइक खोल भाई.
मैं तो तेरा दोस्त ही नहीं हूँ झूठा कहीं अच्छा मैं उसको बोलने दो ना वो आपको इम्प्रोवाइज कर दे चलो आई शुड इम्प्रोवाइज वो अपनी कहानी बना रहा है इसमें कोई भी चीज 100% सच नहीं है पहले ये मान के चलो कोई 100% वो एक कहानी बना रहा है अपने रियल लाइफ कैरेक्टर्स में से नो रिफ्लेक्शन ऑन यू ओके आप बोलो नाम कोई आयुष का कोई और नाम रख रहा है लेकिन उस कहानी को बना वी आर मेकिंग वी आर डूइंग अ स्टोरी बिल्डिंग सेशन राइट तो नाम दूसरा रख दूं क्या सर इसका हटा दूं अब चलो नहीं कोई नहीं कोई नहीं तो कंटिन्यू कर कोई नहीं तो एक साइड बैठे हैं सब वेज वाले बंदे एक साइड नॉन वेज वाले बंदे बैठे सब आयुष बैठा है नॉन वेज वालों में वो थोड़ा स्टैंडर्ड का बंदा है रमन में जानता है कि मेरी भी थोड़ी जेब ढीली है उसकी भी थोड़ी सी जेब ढीली है तो मैं बोलता हूँ उसे मैं कह रमन तूने मेन्यू देखा है इतने में तो हम वेज वालों का नहीं होगा ये नॉन वेज वाले तो भाई अलग ही किस्म के आदमी थे फिर रमन बोलता है okay, एक काम करते हैं यहाँ पे 3 पिज्जा मंगा लेते हैं बाकी अगली दुकान पे देखेंगे इसको खाने दे भाई ये थोड़ा मोटी पार्टी वाला आदमी है मैं उसको बोलता हूँ मैं कहा 3 नहीं बेटा 2 लेंगे सिर्फ इतनी भी जेब गर्म मत कर अपनी 2 लेंगे आगे चल के दिखाता हूँ मैं तुझे कुछ चीजें हमने खाए 2 पिज्जा मिल बांट के थोड़ा थोड़ा हिस्से में आ गया हम पे करके मैं कहा अब चुपचाप यहाँ से पतली गली नाप ले जल्दी बाहर निकल आयुष बैठा हुआ है अभी भी टेबल पे नॉन वेज वाले पे ओके इसको आते टाइम पिकअप कर लेंगे हम अभी बाहर चलते हैं फिर हम जाते हैं अगली शॉप पे मैं कहा यार ये तो नजोगढ़ वाला ही रेट है ये तो दिल्ली वाला रेट है अपना आज तो उखाड़ दूंगा इसको चल चल अंदर चल अंदर फिर वहां पे खाया हमने फिर हम डिस्कस करते हैं वापिस मेट्रो में आते आते मैं कहा यार देखा अगली बार वहीं पे जाएंगे ठीक है ना अगली बार से थोड़ा संभल के अब तू जानता है मैं कौन हूँ और तू कौन है अब हम आपस में जानते हैं ना पहले तो हम जानते नहीं थे आगे से संभल के बस सर यही है सर ये झूठी नहीं है बस कैरेक्टर्स आप चेंज कर सकते हो मतलब मैं किसी को स्पेसिफिकली टारगेट नहीं कर रहा हमको उससे कोई मतलब नहीं झूठी है नहीं हम अभी कहानियां बना रहे हैं हमको बताओ सच्ची है झूठी है या सर वेल नाइस क्रिएटिविटी अभी आपको बताया वो एक अपने में कहानी है ठीक है या इससे कोई मतलब नहीं होता थिएटर इज फिक्शन इट मे बी बेस्ड ऑन रियल लाइफ स्टोरी कोई भी चीज आप रिपीट करोगे एक बंदा दूसरे को रिपीट करेगा हमेशा उसमें थोड़ा अदला बदला हो जाए कहानी बदलते बदलते कहाँ की कहाँ पहुंच जाती मतलब मेरे में सर थोड़ा सा वो भी है ना कि मेरी जब मैं थोड़ा नेचुरल जाने की कोशिश करता हूँ ना तो सर मेरा वो गांव वाला टोन आ जाता है सर इसमें गलती से तो अच्छा है थिएटर में तो ऐसे गाँव वाले लोग ढूंढते हैं टेलीविजन सीरियल में गांव वाले जो लोग एक्सेंट से बोल सकते हैं उनको ढूंढते हैं तो ये तो अच्छी बात है इसमें नुकसान थोड़ी है आजकल तो सब कुछ एक्सेप्ट हो गया जो पहले वेस्टर्न थिएटर और परफॉर्मेंस आर्ट्स में था कि अब तो पीपल नीड पीपल विद कलोकियल लैंग्वेज ठीक है इवन नविदा का मैंने देखा शुरू में स्पीकिंग वेरी प्रॉपरली व्हेन शी एक्टेड उसका पर्टिकुलर कल्चरल एक्सेंट है वो आ गया उसके अंदर दैट इज व्हाट परफॉर्मेंस इज ऑल अबाउट वी हैव टू इनफैक्ट चेरिश यू नो कि मेरा तो मिसफॉर्चून है कि मैंने सारी जिंदगी शहर में रहा हूँ तो मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ जो लोग गांव से आए हैं कि उनका कल्चर वो लेके आए हो बट आई वॉज फॉर्चुनेट एंड बिकॉज आई वॉज डिजाइनिंग डैम्स एंड हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स आई वॉज ऑलवेज गोइंग आउट टू विलेजेस टू रूरल एरियाज तो उस तरह से आई कुड एब्जॉर्व मैं उस टाइम भूखों की तरह एब्जॉर्व करता था वहाँ का कल्चर कि मैं अपने परफॉर्मेंस को उसको यूज कर सकता तो ये जो लोग शहरों में रहते हैं वो उनका थिएटर अलग होगा और जो लोग गांव में रहते हैं उनका थिएटर अलग होगा इसके बारे में जब डिस्कस बादल सरकार वी विल नो अबाउट द रूरल थिएटर एंड द अदर थिएटर ओके सो आई थिंक टुडे एक स्टोरी है मतलब टाइम अलाउज में ओके दिस इज द लास्ट बताइए ये सर द स्टोरी मतलब स्टोरी को जैसे है कि मतलब मेरे हम 3 दोस्त हैं मी दीपक एंड प्रतीक एंड सर मतलब मैं खेल के आया था उस दिन 6:30 के अराउंड तो मतलब काफी मन हो रहा था कि चलो चलते हैं यार एक दोस्त के घर चलते हैं तो
तो मैं भी एक्टिवा चला ही रहा था, मैंने एक्टिवा चलाते चलाते कॉल लगा लिया, जो कि मेरी बहुत पुरानी आदत है, मैं चलाते चलाते मैंने कॉल लगा दिया, सॉरी सर, मतलब इफ आई एम स्पीकिंग इन पंजाबी आई थिंक बाय मिस्टेक आई जस्ट गो ओवर देयर. तो मैंने ना कि मैंने जाते जाते कॉल लगा दिया कि भाई दीपक मैं तेरे को पिकअप कर लूंगा एंड प्रतीक के घर चलते हैं. वो बोल रहा है मेरे को कि भाई मेरी तो क्लास है भाई 6 से 7 बजे तक, 7 बजे के बाद चलते हैं. मैं सोच रहा हूँ फिर नहा लेते हैं, चल 6:30 बजे घर पे आए हैं तो नहा के चल लेंगे. फिर मैंने उसको उसका कॉल आया, उस टाइम मेरा कॉल बिजी और उसका फिर से सर, फिर मैंने जब उसको कॉल करा मेरे को बोल रहा है सर तू 10 मिनट में मेरे घर पहुंच जा. 10 मिनट में क्या, अभी तो तेरी क्लास चल रही थी, अभी तो तेरी क्लास चल रही थी, अब क्या हो गया? कहता नहीं बस 10 मिनट में घर पहुंच जा मेरे. अब मैं सोच रहा हूँ सर मैं चला गया नहाने, अब ये बोल रहा है 10 मिनट में घर पहुंच जा, ना तो मैं नहा के बाहर आ सकता हूँ और ना ही अब मैं पूरा नहा सकता हूँ. तो फिर मैंने बहुत हरी अप करा, बहुत ही ज्यादा हरी अप करा और मैं 15 मिनट में उसके घर पे पहुंचा एंड फिर हम लोग गए थे. मतलब 1 सेकेंड में उसने काम इधर से उधर कर दिया मेरा सब कुछ इन जस्ट 1 मिनट एंड वो फनी था. मतलब उसकी गुड गुड. ओके, हु ऑल हैव नॉट स्पोकन टुडे, जस्ट रेज योर हैंड एंड टीएसपी नोट, उनको अगली बार बुलवाएंगे. हुनर कौर और अनिशा सर, अनिशा अनिशा हु एल्स, जसदीप. ओके टीएसपी नोट किन किन लोगों ने बोला है, राइट? So we'll give them an opportunity in the next time.